अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तो मेरे प्यारे दोस्तों, EFI शॉर्ट कोर्स का आज हमारा 11वां सबक है। तो 26 पिन कंप्लीट हो गया। इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छे और बेहतर तरीके से समझ आई होगी। अभी हमारा आज का सबक 16 पिन के बारे में है। टोयोटा 4E 16 पिन के बारे में, 16 पिन के अप साइड के बारे में आज हम पढ़ेंगे। और जो ज़रूरी होगा, जो बेसिक चीज़ है वही बताएंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब तो जो बाकी है उसका पिन कोड, जो पिन आउट है, वो फिर ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी। वो इंशाल्लाह अल्लाह पाक खैर करे आपको किसी लॉन्ग कोर्स में इंशाल्लाह आपको बताएंगे। टोयोटा 4E FE इंजन है। इंजन है जी। ठीक है जी। तो आपको दिखाते हैं कि 16 पिन में अप साइड में क्या क्या लिखा होता है। तो इंशाल्लाह जो ज़रूरी होगा वो आपको दिखाते हैं, देखते हैं जी। जी तो दोस्तों, ये 16 पिन ग्रिप है। 16 पिन ग्रिप में जैसे एक नंबर पे SCL है, BATT है, और सॉरी कंप्यूटर गंदा है, CCO, FC, ELS3, ELS2, ELS4, इसी तरह जी NSW है आगे। जी तो मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे आपने देखा कि 16 पिन में अप साइड पे एक नंबर पे क्या लिखा होता है। तो एक नंबर पे आता है जी SEL, 2 नंबर पे आता है जी BATT, ठीक है जी। 3 नंबर पे है जी CCO यानी CO। 4 नंबर पे है जी FC। 5 नंबर पे है जी ELS3। 6 नंबर पे है जी ELS2। और 7 नंबर पे है जी ELS4। और 8 नंबर पे है जी NSW, ठीक है जी। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि ज़रूरी चीज़ें बताएंगे। इसमें अब 2 नंबर जो वायर है, ये बैटरी का प्लस है जी। बैटरी का करंट प्लस, मेन करंट इसको बोलते हैं। ये डायरेक्ट करंट इसमें आ रहा होता है फ्यूज़ के थ्रू, ठीक है। इसी तरह जो 2 नंबर वायर है जी, ये डायग्नोस की जो डायग्नोस का ग्रिप है, OBD का डायग्नोसिस ऊपर लिखा होता है, उसमें जाती है। वो मैंने आपको पहले भी बताया कि डायग्नोस का ग्रिप किस टाइप का होता है, ठीक है जी। तो 3 नंबर वायर है जी FC, फ्यूल पंप की करंट की तार है, फ्यूल पंप की रिले की। इसमें जो फ्यूल माइनस आउट होता है, जो जाकर रिले को ऑन कराता है, ये रिले है जैसे फ्यूल पंप की, ठीक है जी। ये स्विच करंट हो गया, प्लस B बोलेंगे। ये मेन करंट है BATT, ठीक है जी। और ये फ्यूल आउट हो गई, फ्यूल पंप,
फ्यूल पम्प मोटर को, फ्यूल पम्प मोटर, ठीक है जी। ये फ्यूल पम्प रिले है। और ये FC की जो वायर है जी, ये इधर जाके लगेगी। इधर से स्विच करंट है, इसमें माइनस है, कंप्यूटर माइनस आउट कराता है, ठीक है जी। अब आगे जी ELS3। कंप्यूटर के अंदर ये जो डायग्राम्स हैं, ये जो लिखा था ELS3, ELS2, ELS4, इसी तरह आता है ELS1। ये पार्किंग से आता है। जैसे आप गाड़ी की पार्किंग लाइट्स ऑन करते हैं, एक उधर से आता है करंट, प्लस आता है, और एक आता है हेडलाइट से, जब आप हेडलाइटें ऑन करते हैं। फिर ELS4 जो है वो डिफॉगर से आता है। जैसे ये ELS3 है, ये है जी पार्किंग लाइट के, पार्किंग लाइट से आ रहा है। इसी तरह ELS2 जो है ये डिफॉग है, डिफॉग बटन से आता है जी, ठीक है। ELS4 है, ये हेडलाइट से आ रहा होगा, हेडलाइट, ठीक है जी। तो जी आपने देख लिया। ये जब आप गाड़ी स्टार्ट कर रहे होते हैं, जैसे बेसिक चीज़ है, ये बेसिक में तो नहीं आ रहा, ये समझे लॉन्ग कोर्स में आता है आगे, ठीक है। इसी तरह लास्ट वाली तार है जी NSW। NSW ये स्टार्टर का करंट आता है। जब आप गाड़ी का सेल्फ घुमाते हैं तो उधर से जो करंट है, सिग्नल, वो इस पे आ रहा होता है, ताकि जैसे मैं आपके साथ लिख देता हूँ, स्टार्टर सिग्नल, ठीक है जी। ये जी हमारा 16 पिन का अप साइड कंप्लीट हो गया। तो इंशाल्लाह अनकरीब आपको डाउन साइड के बारे में बताएंगे। बहुत शुक्रिया जी।